सभी देशवासियों को हमारी तरफ से जय भीम जय भारत। आज हम आपको बताने जा रहे हैं न्यू मॉडल ऑप्टिमा में भी एंटी थेफ्ट अलार्म लग जाता है और कैसे काम करता है, आओ देखते हैं। ये रही हमारी ऑप्टिमा न्यू मॉडल, ये एंटी थेफ्ट अलार्म। ये देखते हैं कैसे वर्क करता है। ये वाला ऑप्शन कीला स्टार्टिंग का होता है। ये देखिए स्टार्ट होगी गाड़ी, यहाँ से करने से ऑफ होगी। ये स्टार्ट, ये ऑफ। और इसे लॉक करने से अगर हमारी गाड़ी को कोई छेड़छाड़ करता है तो ये ऑटोमेटिक अपने आप सायरन देती है। और यहाँ से आप बंद कर सकते हो। अगर किसी भाई बहन को ये डिवाइस चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, ऑनलाइन परचेज कर सकता है। धन्यवाद।